फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे इस नई वीडियो में। आज दोस्तों हम लोग गिज़मर स्मार्ट वॉच का अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। ये देख सकते हैं दोस्तों बॉक्स। चलिए इसका फटाफट अनबॉक्सिंग करते हैं। ये देख लीजिए दोस्तों पैकिंग कैसा है। ये देखिए दोस्तों पैकिंग, एक बॉक्स के अंदर एक डब्बा भर दिया है। ये क्या है? और ये गिज़मोर का अलग से पैकेजिंग कर दिया है दोस्तों। मुझे एकदम बकवास इसका पैकेजिंग लगा। मुझे इसका एकदम पसंद नहीं आया दोस्तों। एक चिपकाया हुआ है इसी का भरोसे में। ये पता नहीं किस लिए डाला है, स्टाइल के लिए डाला है। ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। ये क्या है दोस्तों? ये क्या है? क्या है? ऐसा पैकिंग होता है कहीं पे? ये देखिए पैकिंग होता है, ज़रा सा भी दम नहीं है। हल्का सा पकड़ो नीचे लुढ़क जाएगा सारा का सारा वेट। चलिए छोड़िए दोस्तों। अब ये देख सकते हैं दोस्तों इसका पैक सारा खोलने के बाद चारों तरफ से। और इसको रखिए साइड में। ये रहा हम लोगों का डब्बा दोस्तों। इसी में हम लोगों का स्मार्ट वॉच। ये यूनिक दोस्तों बॉक्स है। इसके पहले दोस्तों आप लोगों को पूरा बॉक्स का सेटअप मिलता था, उसमें ये अलग से बॉक्स नहीं मिलता था। ये देख सकते हैं दोस्तों इतना लंबा चौड़ा बॉक्स। और ये देखिए ये है इसका चार्जिंग के लिए यूएसबी का दिया है। उसके बाद नीचे दोस्तों इसका एक मैनुअल दिया हुआ है। मैनुअल में ही दोस्तों इसका वारंटी के कार्ड का है। तो ये देख सकते हैं इसका मैनुअल में ही वारंटी कार्ड का है। अब भर के इसको अप्लाई कर सकते हैं और ऑनलाइन भी कर सकते हैं। तो चलिए ये रहा हम लोगों का बॉक्स के अंदर इतना ही सामान है। तो ये रहा दोस्तों, यही है हम लोगों का ये बॉक्स का अनबॉक्सिंग। चलिए तो अब वॉच की तरफ देख लेते हैं। तो ये रहा दोस्तों हम लोगों का वॉच। और ये देख सकते हैं इसका पीछे वाला है जो निकल गया, छोड़िए। और अच्छा। ये रहा इसको अच्छा से पैक किया हुआ है। इसको भी रखिए साइड में। और ये रहा हम लोगों का दोस्तों वॉच। इसको हम लोग अब बाहर निकालते हैं और देखते हैं। ये रहा दोस्तों, देखिए चारों तरफ से चमक रहा है भी दोस्तों। नया नया वॉच एकदम चमक रहा है पीछे से आगे से भी। ये देख सकते हैं इसका स्ट्रैप। ये स्ट्रैप भी चेंजेबल है दोस्तों। आप चाहे तो कोई और कलर का स्ट्रैप इसमें लगा सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे एक पावर बटन दिया है, एक शॉर्ट बटन दिया है। तो आपको पावर बटन को क्लिक करके रखना है, ये आपका स्मार्ट वॉच ऑन हो जाए। अबे जल्दी बोल, कल उसके सुबह बाद पनवेल निकलना दोस्तों है। ये ऑन होने के बाद कुछ परमिशन मांगेगा, सो आपको देना है। इसको आपको प्रेस करके रखना है दोस्तों लॉन्ग तक। अगर आपका ये ओपन ना हो तो मैं एक सॉल्यूशन बताता हूँ, वो कर लीजिएगा। गिज़मोर का वॉच में ये थोड़ा सा प्रॉब्लम आ रहा है कि आपको दोस्तों अपना जो चार्जिंग इसका मिला है इसको चार्ज में लगा दीजिए थोड़ा देर के लिए। ये ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगा अगर ये इस तरह से ऑन ना हो तो। ये रहा दोस्तों हम लोगों का वॉच। ऑन अभी नहीं हो रहा है, मैं वही टेक्निक अपनाता हूँ। उसके बाद आपको वॉच ऑन करके दिखाता हूँ। तो देख सकते हैं दोस्तों स्मार्ट वॉच हम लोगों का ऑन हो चुका है। जो मैंने सेकंड आपको तरीका बताया था वो अप्लाई कीजिएगा, आपका भी स्मार्ट वॉच ऑन हो जाएगा। आपको चार्जर पोर्ट पे लगा देना है इसको, आपको ऑटोमेटिकली ये आपका वॉच ऑन हो जाएगा। तो ये देख सकते हैं दोस्तों इसका डिस्प्ले फुली चेंजेबल है। और ये जो यहाँ पे रोटेट बटन दिया हुआ है ये फुली फंक्शनल है दोस्तों। आप चाहे तो इसको रोटेट करके कोई भी वॉलपेपर चेंज कर सकते हैं। और दोस्तों आप इसका सबसे पहले मैं दोस्तों इसका ब्राइटनेस कम कर देता हूँ, क्योंकि दोस्तों आपको ब्राइटनेस के चक्कर में स्क्रीन में दिखाई नहीं देता होगा दोस्तों। तो चलिए कम करते हैं, उसके बाद देखते हैं दोस्तों। ये देखिए इसमें बैटरी लो का आ रहा है, इसलिए ऑन भी नहीं हो रहा था क्योंकि उसमें चार्ज नहीं था दोस्तों। उसके बाद ये आप देख सकते हैं स्क्रीन पे आप क्लियरली आपको स्मार्ट वॉच दिख रहा होगा दोस्तों। इसके ब्राइटनेस का बात कर ही रहे तो मैं आपको बता देता हूँ कि इसमें 550 नाइट्स का ब्राइटनेस है, जो कि काफ़ी ज़्यादा आपको धूप में हेल्प करेगा। और दोस्तों ये रोटेट बटन फुली फंक्शनल, आप इसकी मदद से इसका वॉच फेस चेंज कर सकते हैं रोटेट करके। उसके बाद दोस्तों इसका और फेस का बात करें तो इसका दोस्तों जो आप ये डिस्प्ले देख रहे हैं ये दोस्तों 3.4 सेंटीमीटर का है, मतलब कि 1.37 इंचेस का। और फुल टच शेप का है। और ये एमोलेड डिस्प्ले आपको इसके साथ मिलता है दोस्तों। आप देख ही सकते हैं कि इसमें एमोलेड डिस्प्ले का सपोर्ट है दोस्तों। उसके बाद इसमें दोस्तों हम लोगों कई सारे ऐसे फंक्शन मिलते हैं जो कि इस स्मार्ट वॉच में इस प्राइस रेंज में आपको किसी और स्मार्ट वॉच में देखने को नहीं मिलेगा दोस्तों। इसमें हम लोगों को इसका प्राइस 1800 है, पर आप को इसमें ऑलवेज ऑन डिस्प्ले मिलेगा, जो कि दोस्तों पेबल वाले के स्मार्ट वॉच से काफ़ी ज़्यादा प्राइस हाई है। उसका 4000 तक प्राइस चला जाता है, बट इसमें आपका 1800 का रेंज में ही आपको दोस्तों ऑलवेज ऑन डिस्प्ले दिया जा रहा है। उसके साथ ही इसका बॉडी दोस्तों अल्मुनियम वाली बॉडी है, साथ ही साथ 2.5D कर्व्ड ग्लास है। और दोस्तों आप देख ही सकते हैं 2.5 कर्व्ड ग्लास है। उसके बाद दोस्तों इसमें हम लोगों को ब्लूटूथ कॉलिंग का फंक्शन भी मिलता है, जिसकी मदद से आप इसमें किसी का भी कॉल रिसीव और डायल कर सकते हैं।
दोस्तों, जो कि काफ़ी ज़्यादा आपको हेल्प करेगा। ये आप इसमें से मेन्यू में जाके भी देख सकते हैं। इसके बाद इसमें दोस्तों और भी फंक्शन मिलता है जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है। उसके बाद देख सकते हैं दोस्तों, इसमें सारा फंक्शन मिलता है जो आपको प्रीमियम वॉच में मिलता है। देख सकते हैं इसमें ऑलवेज ऑन डिस्प्ले तो मिल ही रहा है दोस्तों। उसके बाद इसमें दोस्तों आप सेट पासवर्ड भी कर सकते हैं। ये दोस्तों स्मार्ट वॉच में चार्ज नहीं था जिसके कारण ये ऑफ हो गया है। चलिए इसका स्पेसिफिकेशन के बारे में बात कर लेते हैं दोस्तों। उसके बाद इसमें ब्लूटूथ डायरेक्टली फ्रॉम आपका हाथ से ही मिल जाता है। उसके साथ ही दोस्तों हम लोगों को ये मल्टीपल क्लाउड बेस्ड वॉच फेसेस मिल जाता है। जब आप इसका ऐप डाउनलोड करेंगे तो इसमें दोस्तों आपको बहुत सारा वॉच फेसेस मिल जाएगा, अराउंड 100 to 150 दोस्तों। तो आपको इतने सारे मिल जाएंगे। और उसके बाद फिर दोस्तों आपको इसमें टच स्क्रीन मिलेगा और साथ ही साथ फिटनेस और आउटडोर के लिए ये काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है। इसमें बहुत सारे स्पोर्ट्स मोड हैं जो कि ज़्यादा आपको हेल्पफुल करेंगे इस स्मार्ट वॉच को चलाने में। साथ ही साथ इसमें दोस्तों हम लोगों के हेल्प के लिए फिटनेस, आउटडोर, हेल्थ, मेडिकल, नोटिफिकेयर, सेफ्टी एंड सिक्योरिटी भी दिया हुआ है। क्योंकि दोस्तों इसका प्राइस कम है तो भी इसमें दोस्तों पासवर्ड दे के रखा है कि आप इसमें सेव कर सकते हैं। उसका दोस्तों बैटरी बैकअप 15 दिनों तक है। अगर आप ऐसे ही इसको छोड़ दे तो ये 15 दिनों तक आपका ईजिली से वर्क करेगा और चलेगा। उसके साथ ही दोस्तों इसमें बहुत सारा स्पेसिफिकेशन भी दिया हुआ है। तो चलिए हम लोग इस स्मार्ट वॉच को ऑन करते हैं और देखते हैं। उसके बाद दोस्तों इसमें कई सारे स्पेसिफिकेशन भी मिलता है जो कि आपको मैं अब बताने वाला हूँ। तो आप जब भी दोस्तों ऊपर से नीचे की स्क्रॉल करेंगे तो आपको दोस्तों इसमें डार्क मोड मिलेगा, ब्राइटनेस मिलेगा, सेटिंग मिलेगा और दोस्तों ये फ़ोन के लिए मिलेगा, ब्लूटूथ कनेक्ट करने के लिए। और दोस्तों ये ऑडियो मिलेगा, आप वायरलेस डिवाइस इसको बना सकते हैं। उसके बाद दोस्तों जब आप सेटिंग पे क्लिक करेंगे तो आपको डिस्प्ले का मिलेगा दोस्तों। यहाँ पे वॉच फेसेस आप सेव कर सकते हैं, जो चाहे वो आप रोटेटर से भी सेव कर सकते हैं। मैंने आपको तो पहले ही बताया, इसको रोटेट कीजिए और आपका वॉच फेसेस सेव हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों डिस्प्ले में ब्राइटनेस सेटिंग मिलेगा, ब्राइटनेस स्क्रीन टाइम मिलेगा जो आपका बंद हो जा रहा है, मैं 20 सेकंड पे कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों इसमें आपका रिस्ट वेकअप है। आपका रिस्ट में जब आप इसको इस तरह वाइब्रेट करेंगे तो कितना देर में के लिए ऑन रहेगा, तो वो है दोस्तों। इसको भी आप सेव कर सकते हैं और AOD क्लॉक भी कर सकते हैं दोस्तों। डिजिटल क्लॉक मतलब कि जो आपका ऑलवेज ऑन डिस्प्ले है वो दोस्तों आपका ये आराम से ऑन हो जाएगा। जब आप इसको अब बंद भी करेंगे तो भी ये आपका ऑन रहेगा। ये देख सकते हैं दोस्तों, ये अब आपका बंद नहीं होगा। आपने देखा मैंने 20 सेकंड का टाइमर सेव करके रखा है। तो चलिए 20 मिनट तक देखते हैं इसको ऑन करने के बाद कि ये ऑफ़ हो रहा है या नहीं, सेटिंग अप्लाई हुआ है या नहीं। देखिए दोस्तों, आप काउंटडाउन बिगिन करते हैं। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। ये क्या है? ये देखिए दोस्तों, हम लोगों का स्लीप टाइम ऑन हुआ और ये देखिए ऑलवेज ऑन डिस्प्ले ऑन हो गया। तो इस तरह से आप भी ऑन कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों और फंक्शन हम लोगों को क्या मिलता है चलिए देख लेते हैं। उस डिस्प्ले में जाने के बाद तो हम लोगों ने सारा फंक्शन देख लिया। अब मेन्यू स्टाइल पे जाके देख सकते हैं। इसमें दोस्तों 5 मेन्यू स्टाइल दिया है, जो चाहे आप सेव कर सकते हैं। या मैंने इसके बारे में बहुत सारे वीडियो बना के रखा है, तो चाहे आप उससे देख सकते हैं कि कौन कौन से स्टाइल है। उसके बाद दोस्तों इसमें हम लोगों को बैटरी मिलता है कि आपका कितना % चार्ज है वो दिया हुआ है। मेरा करंट बैटरी 2% है दोस्तों, कभी भी ऑफ हो सकता है। उसके बाद वाइब्रेट एंड इंस्टिविटी है दोस्तों, ऑफ, सॉफ्ट, स्ट्रॉन्ग, आप चाहे तो सेव कर सकते हैं। यहाँ लैंग्वेज का दिया हुआ है दोस्तों, आपको जो लैंग्वेज कंफर्टेबल हो आप कर लीजिएगा। यहाँ QR कोड दिया हुआ है इसका ऐप डाउनलोड करने के लिए। उसके बाद इसमें पासवर्ड भी लगा सकते हैं आप, जो कि आपको इतने कम प्राइस के वॉच में नहीं देखने को मिलता है। उसके बाद दोस्तों आप जब सिस्टम पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपको सिस्टम इन्फॉर्मेशन, शटडाउन, फैक्ट्री रीसेट का भी ऑप्शन मिल जाता है। तो ये था दोस्तों हम लोगों का सेटिंग में। आप देखते हैं आगे इस तरफ जब आप स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपका वेदर दिखाएगा, कॉल का दिखाएगा, सेटिंग दिखाएगा। उसके बाद पासवर्ड, लैंग्वेज जो भी आपने रिसेंटली ऑन किया है वो दिखाएगा और डेट भी दिखाएगा दोस्तों। जब आप अपने मोबाइल से इसको कनेक्ट कर देंगे तो आपका परफेक्टली टाइम दिखाएगा। और दोस्तों जब आप नीचे की तरफ, नीचे से ऊपर की ओर स्क्रॉल करेंगे तो आपका यहाँ मैसेज दिखाएगा जब आपका फ़ोन से कनेक्ट हो। यहाँ पे आपका एक्टिविटी दिखाएगा, यहाँ हार्ट रेट दिखाएगा दोस्तों। यहाँ पे ऑडियो मोड है जब आपका फ़ोन से कनेक्ट हो। यहाँ स्लिप मॉनिटरिंग है और यहाँ से आप कस्टम कुछ भी ऐड कर सकते हैं, मुझे अभी ऐड नहीं करना। तो यही है दोस्तों इस स्मार्ट वॉच का स्पेसिफिकेशन। यही हम लोगों को दोस्तों गिज़मोर गिज फिट ग्लो के साथ मिलता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा बात है। और दोस्तों इसका चार्जिंग टाइम 120 मिनट्स का है, जो कि आपको लगेगा इसको चार्ज करने में। और दोस्तों आप अगर इसको कॉलिंग के साथ, ब्लूटूथ कॉलिंग के साथ इसको यूज़ करेंगे तो आपको दोस्तों ये 2 दिन तक बैटरी बैकअप देगा।
और दोस्तों इसमें ब्लूटूथ वर्जन 5.0 का प्रयोग किया गया है, जो कि आपके विजिबिलिटी को काफ़ी ज़्यादा अच्छा बनाता है और आपका कनेक्टिविटी को भी काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस अच्छा रहेगा। और दोस्तों इसमें डिस्प्ले रेजोल्यूशन 420x420 पिक्सल का है, जो कि दोस्तों काफ़ी अच्छा बात है और इस प्राइस रेंज में आपको अच्छा ही मिल रहा है। और दोस्तों इसका वेट 65 ग्राम है और इसका दोस्तों 1 ईयर का डोमेस्टिक वारंटी भी आपको मिलता है, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में ही दिखाया था कि कार्ड का लिखा हुआ है उसमें वारंटी। तो यही है दोस्तों आज के इस अनबॉक्सिंग वीडियो में। आई होप कि आपको ये अच्छा लगा हो। अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। थैंक यू फ्रेंड फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।